সড়ক দুর্ঘটনা রোধ ও সাধারণ মানুষের মধ্যে সচেতনতা বাড়াতে সাবরুম মহকুমা পুলিশ প্রশাসনের উদ্যোগে ধারাবাহিকভাবে বিভিন্ন সচেতনতামূলক কর্মসূচি গ্রহণ করা হচ্ছে এই কর্মসূচির অংশ হিসেবে বৃহস্পতিবার সাবরুম মহকুমা পুলিশ আধিকারিকের কার্যালয়ে এক আলোচনা সভা ও হেলমেট বিতরণ কর্মসূচির আয়োজন করা হয় অনুষ্ঠানে উপস্থিত ছিলেন দক্ষিণ ত্রিপুরা জেলার পুলিশ সুপার মরিয়া কৃষ্ণশ্রী এবং এসডিপিও নিত্যানন্দ সরকার আলোচনা সভায় পুলিশ সুপার মরিয়া কৃষ্ণশ্রী সড়ক নিরাপত্তা নিয়ে দক্ষিণ জেলা আরক্ষা প্রশাসনের বিভিন্ন উদ্যোগের কথা তুলে ধরেন তিনি বলেন সড়ক দুর্ঘটনা রোধে শুধুমাত্র প্রশাসনের প্রচেষ্টা যথেষ্ট নয় সাধারণ মানুষের সচেতন অংশগ্রহণও অত্যন্ত জরুরি বিশেষ করে দু চাকা যান চালানোর সময় হেলমেট ব্যবহার ও ট্রাফিক নিয়ম মেনে চলার উপর গুরুত্ব আরোপ করেন তিনি এদিনের কর্মসূচিতে স্থানীয় সাংবাদিকদের মধ্যে হেলমেট বিতরণ করা হয় যা সমাজের সর্বস্তরের মানুষের কাছে সড়ক নিরাপত্তা সংক্রান্ত বার্তা পৌঁছে দিতে গুরুত্বপূর্ণ ভূমিকা নেবে বলে মনে করছেন আয়োজকরা প্রশাসনের এই উদ্যোগে উপস্থিত ব্যক্তিরা সন্তোষ প্রকাশ করেন এবং ভবিষ্যতেও এই ধরনের সচেতনতামূলক কর্মসূচি আরও জোরদার করার আহ্বান জানান সামগ্রিকভাবে বলা যায় সাবরু মহকুমা পুলিশ প্রশাসনের এই উদ্যোগ সড়ক দুর্ঘটনা কমাতে ও নিরাপদ সড়ক ব্যবস্থা গড়ে তুলতে একটি ইতিবাচক পদক্ষেপ रिपोर्ट प्रोग्राम किया था तो आज ये जो प्रोग्राम है जनवरी का मंथ जो है नेशनल रोड सेफ्टी मंथ है तो उसमें हमारा मकसद यही है कि थोड़ा रोड सेफ्टी के बारे में अवेयरनेस हो जाए ट्रैफिक डिसिप्लिन और ट्रैफिक रूल्स के बारे में भी थोड़ा अवेयरनेस हो जाए तो उसको लेकर हमने आज सबरों में एक प्रोग्राम ऑर्गेनाइज किया था इससे पहले हमने बेलोनिया में भी किया था सांतर बाज़ार में भी किया था जहाँ पे हमने हेलमेट का वितरण किया है तो हमारा मानना है कि अगर हेलमेट पहनने से बहुत कुछ ये जो एक्सीडेंट्स हो रहे हैं वो हम स्टॉप कर सकते हैं क्योंकि ज़्यादातर पाया गया है कि जो टू व्हीलर्स चलाते हैं उनके काफ़ी वो घायल हो जाते हैं इसलिए क्योंकि वो हेलमेट नहीं पहनते हैं दूसरी चीज़ जो है जैसे वहाँ पे तीन चीज़ें के बा तीन चीज़ों के बारे में हमने बात किया है एक तो हेलमेट पहनना दूसरा है ओवर स्पीडिंग तो ओवर स्पीडिंग होने से भी वो एक्सीडेंट काफ़ी बढ़ जाते हैं तो जैसे कि अभी हम बता रहे थे एक कहानी जिसमें लोग मोबाइल फ़ोन्स तो रखते हैं और उसके लिए हम सौ रुपये में कवर खरीद लेते हैं बट हम इतने हमारा जो जान है उसके लिए कोई प्राइस हम नहीं लगा सकते हैं बट फिर भी हम 500 सौ रुपये खर्च करके खरीदने में इतना सोचते हैं तो वो सोच बिल्कुल नहीं होना चाहिए इसलिए हमने पहला इनिशिएटिव ये लिया है कि कम से कम हम पहले हेलमेट डिस्ट्रीब्यूट करें ताकि बाकी लोग भी देख के इसे इंस्पायर होकर खुद हेलमेट अपने लिए अपने परिवार के लिए खरीद के पहन के ये ट्रैफिक नियमों का पालन करेंगे